फ्रेंड्स जैसे कि देख रहे हो, ये जो लीकेज हो रहा है, कंटिन्यू पानी जो आ रहा है, इसको हम अभी कैसे ठीक करेंगे ये देखेंगे। ये जो है इसको खोल के हमने अभी इसका देखेंगे कि किधर से आओ मैं मैं जा रहा हूँ नीचे जा रहा हूँ, इसमें खोलने जाएगा नीचे जा रहा है, ये ट्रांसफर का भी किया बस कवर हो गया। ओके
फ्रेंड्स, जैसे कि आप देखें कि ये जो WC का जो फ्लैश बल्ब है वो कंटिन्यू लीकेज हो रहा था, तो उसका जो वाशर जो है वो फट गया था। हमने अभी वाशर उसका चेंज किए। लेकिन इसमें क्या एक बात है, तो वो इंटरव्यू में पूछता है, ठीक है, जो इंटरव्यू में ये क्वेश्चन किया जाता है, अगर फ्लैश बल्ब में पानी नहीं आ रहा है और कंटिन्यू आ रहे हैं तो आप क्या करोगे। तो हमें ये वाशर जो है इसके अंदर जो बॉल कप के अंदर जो ये जो वाशर है, ये वाशर फट जाने से ये प्रॉब्लम सामना करना पड़ता है। तो उसको हम ये वाशर फिर हम नया डाल देते हैं तो ठीक हो जाता है। ये बोलने का वो इंटरव्यू के टाइम पे। और हमारा जानकारी के लिए भी ये जानना जरूरी है कैसे कैसे ये लीकेज। हम तो जानते थे कि हाँ लीकेज होगा तो देख लेंगे कैसे भी करके उसको रिपेयर कर देंगे, लेकिन ये वाशर अगर फट जाएगा तो हम रिपेयर नहीं कर सकते। तो इसके वजह से हम ये चेंज करना पड़ता है। और कैसे कैसे चेंज हुआ वो तो आप देखे अभी। तो उसी प्रकार उसी प्रोसेस को फॉलो कीजिए और ये वाशर आप लगाइए। और वीडियो अगर अच्छा लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए और शेयर कीजिए।